बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मॉडर्न किचनेट में वेलकम। आज फिर हम बनाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल सोटेड वेजिटेबल चाइनीज़ स्टाइल में। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने पर्पल कैबेज लेनी है, ग्रीन कैबेज लेनी है, कैप्सिकम लेनी है, ब्रोकली और साथ में ये स्नैक पेपर ऑरेंज कलर की या आपने कैप्सिकम, और इसको पैन में इकट्ठे डाल देना है। उसके बाद इसमें आपने चाट मसाला डाल देना है, सॉल्ट डाल देना है, सोया सॉस डाल देनी है, और फिर आपने डालना है सिराचा चिली हॉट सॉस। उसके बाद साथ में आपने थोड़ी सी डाल देनी है थाउजेंड आइलैंड सॉस। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक टेस्ट के कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और इसको अच्छे से सौते करें। मेक श्योर वेजिटेबल्स आपकी ज़्यादा नरम ना हो, हल्का सा बस 4-5 मिनट थोड़ा सा इसका मटेरियल आपने ड्राई करना है। जो हमने ड्रिजलिंग की है सॉसेस की, तो वो एक अच्छे से रच बस जाए इनमें, और इनको फ़ौरन बंद कर दें। हार्डली 5 मिनट भी नहीं लगते आपको स्टार्ट से एंड प्रोडक्ट बंद करने में। ये आपका बहुत मज़े का क्रंची क्रिस्पी वेजिटेबल्स हेल्दी रेसिपी रेडी है। आप इसको साइड डिश के तौर पे सर्व कर सकते हैं विद स्टेक्स और विद चरगा रोस्ट, कुछ भी आपने बनाया हो, शामी कबाब, ये धनिए पुदीने की चटनी के साथ ही आपके बहुत मज़े की है। रेसिपी ट्राई करें, अच्छी लगे बनाइएगा, मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा कैसा टेस्ट आया। अपने प्यारों से शेयर करते रहें, खाते पीते रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, जहाँ भी रहें सुकून और अमन के साथ रहें। और मुझे दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी और झटपट अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे रखें दुआओं में। अल्लाह हाफिज़।